दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ महिंद्रा 575। ये ट्रैक्टर देख रहे हैं आप लोग, 2010 मॉडल है इसकी। ये 16 नया मोबाइल लगी हुई है। ये ट्रैक्टर बाहर से आया हुआ है और इसमें एक ही प्रॉब्लम है, इसका गियर बॉक्स प्रॉब्लम कर रहा है। पता नहीं पे की आवाज़ निकाल रहा है। ट्रैक्टर तो वैसे इंजन बिल्कुल ओके है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। और भाइयों, इस ट्रैक्टर की मैंने फुल वीडियो बना दी है, तो आप लोग प्लीज़ उस वीडियो को देखें। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो। थैंक यू। जय हिंद, जय किसान।